माय चैनल और हमारे चैनल का नाम है वानी एंड ईशान व्लॉग्स। तो अभी कैमरा थोड़ा साफ कर लेते, गंदा लग रहा है। ओहो हो। तो हमारे साथ आज मेरी बहनें हैं। हाय और हेलो। आज हम करने वाले ट्राई नॉट टू लाफ चैलेंज। मेरे बारे में तो आपको पता ही होगा, मैं इसकी बहन हूँ। पीछे आ जा। चलो अभी हम फनी साउंड्स हम चलाएंगे और उनकी आवाज़ें सुन के हमें हंसना नहीं है। तो मिलते हैं आपसे सब कुछ सेट करके। तो गाइस अभी हम पानी पी ले हैं, सब पानी रखेंगे मुंह के अंदर। लोग एक एक करके अभी सुनी नहीं है हमने, एक भी मैं यही रख देता हूँ चलाने के लिए। भी आ रही गई पहले हंसी तो आई नहीं। चुप है, पानी पीना नहीं है, जल्दी मुंह के अंदर रखना है। गाइस यही चलता रहेगा, दिमाग खराब। ओए रुक जा यार, रुक जा। बस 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 चुप। Bruh. अब इनने पानी गिरा दिया। पागल है क्या? भाई मैं पिटूंगा भाई। ओ भाई कोई कपड़ा रख ले यहाँ पे। तीन बंदी अबे अगर देखो गिराना नहीं, अगर आए तो वापस पे जाओ। अब हमारे पास तीनों के पास 5-5 लाइफ होगी और वानी की एक लाइफ चली गई। मैं पन्नी लेके आती हूँ। 3 पन्नी। पन्नी नहीं, पन्नी ठीक है। कपड़ा ले, अबे पानी पी लेना। नहीं पन्नी ठीक है। चलो वापस से पानी पियो। मैं बता ले पानी रख गया ये ना कपड़ा तो ज्यादा पहले मान तू पहले फिर मैं तो मज़ी आ रही है। अरे यार स्टार्टिंग से लगा रहा पानी पी गई। इसके 2 चांस चले गए। वानी की एक और लाइफ चली गई। मतलब 3 बच गई। अब इसके पास 3 बची। हम दोनों में भी 5 है। वानी की एक लाइफ चलो पानी पियो। गॉप पी लो। इसकी वजह से हमारे को पानी मिलता है यार। मशीनिया हो बिजनेस
अब फैला के रख दे यार तू। अब बिना पानी के बिना कोई स्माइल भी नहीं करेगा बिना पानी के। नहीं अब बिना पानी के और कोई किसी को स्माइल तक नहीं करनी बिना पानी। नहीं अब नहीं भाई। गाइस यहाँ पे वानी की एक और लाइफ जा चुकी थी जो कि मैं बोलना भूल गया। तो मिलते हैं आपसे गेम में। वानी ने कर दिया। अरे हाँ, इसके पास 5 लाइफ थी जिसमें से 2 इसकी पहले चली गई थी। अभी इसने दोबारा पानी गिराया, एक और चली गई। अभी दोबारा ऐसी एक और चली गई, तो इसके पास 1 ही लाइफ बची है। तो हम दोनों के पास अभी 5 ही है, तो इसको 1 लाइफ और जाएगी तो ये आउट हो जाएगी। और फिर हम दोनों खेलेंगे। चलो 3, 2, 1 स्टार्ट। नहीं, स्माइल भी नहीं करनी थी, बिल्कुल ऐसे बिल्कुल ऐसे नॉर्मल रहना। तो आउट हो गई है। इसकी 1 लाइफ दोबारा से चली गई। चलो आ जाओ, अब हम दोनों ही खेल लेंगे। अब कौन जीतेगा अब देखते तू हैं। हमें हंसा सकती है, ठीक है? अगर नहीं ये हाँ हो सकता है। इन 3, 2, गुदगुदी 1 करनी we are getting to start. मेरी आदत वापस आ गई। देखो मैं भूल गया। ये हंसा रही है यार। गलती कर दी भाई बोल के। इसकी 1 लाइफ चली गई, उसके बाद 4 है मेरे पास। अब मेरी भी 1 लाइफ चली गई। इसकी पूरी की पूरी 5 है। मेरी 5 नहीं, मेरी 4 है। कैसे बोल रहा है? रुक जा। अब ये हंसाएगी। देखो हम चुप बैठेगी। अब ये भी चुप बैठेगी और हम हमें हंसना नहीं है। इसके पास 5 लाइफ है, मेरे पास 4। चलो वी आर गेटिंग स्टार्टेड। 3, 2, 1 गो। चलो दोनों की नहीं, मतलब इसकी 1 लाइफ चली गई। इसके पास भी 4 है, मेरे पास भी 4 है। चलो वी आर गेटिंग टू स्टार्ट इन 3, 2, 1 लेट्स गो। Denied. अब कौन जीता? पता नहीं, कोई भी नहीं। हम अब दोनों वानी हंसाएगी। नहीं नहीं वानी हंसाएगी। अब देखते हैं अब कौन जीतता है। एक और वीडियो लगा रहा हूँ। नहीं यार। यार मेरे को ले लो प्लीज। नहीं इसमें तो ले लो। चल आजा। दूसरी वीडियो है उसमें तो आज no
बस A few moments later. Yeah, boy. क्या तेरे को ये हंसा था। हाँ हाँ चलो। मैं ध्यान वहीं पर ही है, मेरे पास 5 वो थी लाइव और उनमें से मेरी 2 जा चुकी है, यानी कि मतलब 1 जा चुकी है, यानी कि अभी मैं हंस दिया तो मेरी 1 लाइफ चली गई। अभी आपकी 4 थी। तो मेरे पास 3 बची हैं। अब तूने ग्लो लगाई है हाथ पे? नहीं यार पता नहीं, उसने तो उस पे 3 पे या ग्लू लगाई है। पागल है क्या? दिखा नहीं उतर रही है, छोड़। चलो गाइस अब स्टार्ट शायद करते ग्लू हैं। लगी है इस पे। वी आर गेटिंग टू स्टार्ट इन अरे 3 अच्छा नानू लगा दी थी। गो। चल क्यों नहीं रहा? तुम चलाया ही नहीं, वाह। You serious? Bruh. स्माइल तो चलो कोई नहीं, अभी मेरी ये अपने चैनल में खुद ही फंस जाता है। एक और लाइफ चली गई। तो मेरे पास तो मैं अभी देख रही हूँ। 2 1 बची है, 1 बची है मेरे ना? 2 बची है नहीं, हाँ अब मेरे पास बची है सिर्फ 2 लाइफ। और मेरे पास भी 4 है। के पास अभी भी 4 है। मैं ऐसे स्टैचू होके बैठ जाती हूँ। 4 लाइफ कैसे? मेरे को हंसी नहीं आती। वेट अ सेकंड। अब तो गाइस हम स्टार्ट कर रहे हैं। मेरी 2 ही लाइफ्स बची है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। और मेरी 4 है। 2 1 स्टार्ट गो। हंस दिया। गाइस अब मेरे पास 1 ही लाइफ बची है। अब ना सिर्फ स्माइल कर सकते हैं। नहीं तू चीटिंग कर रहा है, तूने स्टार्टिंग में तो ऐसे तो फिर तूने भी इतनी बार स्माइल करी, मैंने बोला। चल ठीक है कर। तो अब स्माइल कर सकते हैं, ठीक है? स्टार्ट। न्यू कर सकते हैं। ऐसे चट्टी में आती है आगे कौन कर रही है? अरे यार, मैं जीत गई। तो गाइस मैं हो चुका हूँ आउट। एक और बार चैलेंज करें। अब हमारी ये बहन जी जीती है। तो मेरे को पता नहीं हंसी नहीं आती मुझे। गाइस पता नहीं हंसती कैसे नहीं है। मेरी लास्ट लाइफ भी चली गई। तो चलिए गाइस मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना, और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और कमेंट में अगर आपको पार्ट 2 देखना है कि मैं इसे क्या गिफ्ट देता हूँ प्राइज जीतने का, और फिर हम नेक्स्ट चैलेंज भी करेंगे कोई। तो
अगर आप चाहते हो कि हम पार्ट 2 बनाएं इसके नेक्स्ट चैलेंज का और इसको प्राइस का, तो कमेंट कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। तू भी कह दे बाय बाय। बाय।